एक्चुअली बहुत काम है आज। एक्चुअली पूरे झाड़ में पानी वानी डालने का है। एक्चुअली क्या पूरा सब मैं ही देख रहा हूँ इधर ना। एक्चुअली फार्म मेरे नाम पे छोड़ा है, तो एक्चुअली क्या अपने दोस्तों को बुला रहा हूँ आज, तो इसलिए थोड़ा साफ सफाई कर रहा हूँ। इसके बाद अंदर जाके पोछा भी मारने का है। भेड़ वही टेंशन आ रहा है, कैसा करेगा क्या करेगा। जल्दी जल्दी करता हूँ ताकि जल्दी जल्दी फ्री होके फटफट पार्टी कर सकता हूँ बड़े। लेट मी नो।